वेलकम टू एडू जोश में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिए, नंबर सिस्टम संख्या पद्धति जिसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। इसमें हम इसका जो ट्रिक है क्वेश्चन करने का, ये क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है, दो संख्याओं का योगफल 14 है और उसका अंतर 10 है। यानी दो संख्या का जो सम है, टू नंबर्स का सम दिया हुआ है 14, उनका डिफरेंस है 10। तो इन दोनों संख्या का गुणनफल, इन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन पूछा जा रहा है, ठीक है। संख्या नहीं दी हुई है, उनका सम और डिफरेंस दिया हुआ है, तो संख्या का गुणनफल पूछा है। इसमें एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि इन दोनों संख्या को भी बताइए। नंबर्स भी पूछी जा सकती है कि दोनों नंबर कौन सी है। फिर ये भी पूछी जा सकती है बड़ी या छोटी नंबर बताएं। तो आप दोनों नंबर निकालेंगे, उनमें जो बड़ी होगी या छोटी होगी वो आप बता देंगे, ठीक है। इसको दो तरीके से करते हैं। तो जो पहला तरीका है वो अभी आपको मैं दिखाता हूँ कैसे इसको कर सकते हैं, ठीक है। देखिए, सवाल में क्या लिखा हुआ था कि जो दो संख्या है उसका योगफल, यानी जो उसका सम दिया हुआ था वो कितना था, 14, ठीक है। और जो अंतर था वो कितना था, 10, ये दिया हुआ है। तो संख्या का गुणनफल पूछ रहा है। ये पूछ रहा है क्या है, ठीक है। मान लीजिए कि एक संख्या क्या थी, x थी, तो योगफल, और दूसरी संख्या y थी। योगफल हो गया कितना, 14। संख्या वही रहेगी, डिफरेंस हो गया कितना, 10। अब ये दो इक्वेशन हो गया। आप लोग को पता है कि इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, इनको जोड़ते हैं या घटाते हैं। तो जब जोड़ते हैं तो साइन चेंज नहीं करते हैं, जब अगर घटाएंगे तो हम साइन चेंज कर देंगे। जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा, नीचे वाला, ठीक है। तो अब इसको हम अगर जोड़ रहे हैं तो देखिए ये और ये कैंसिल हो जाता है क्योंकि प्लस माइनस है, ठीक है। इसमें x और x है तो ये हो जाता है 2x इज इक्वल टू 24। तो x की जो वैल्यू निकलती है आपकी 24/2 और ये हो जाता है 12, ठीक है। तो x की वैल्यू आ गई 12। अब देखिए कि x प्लस वाई इज इक्वल टू दिया हुआ है 14 और इसमें x की वैल्यू आपके पास 12 आ गई। तो 12 में क्या जोड़ देंगे कि y की वैल्यू निकल जाएगी, 2 ना। तो 12 और 2 14 होता है, तो y की वैल्यू आपको पता हो गई 2, ठीक है। इस तरह से आप ये तो निकाल सकते हैं कि x और y कितना हो गया। तो जब आपको x पर पता लग गया कि x है 12 और y है 2, तो दोनों का गुणनफल यानी x y यानी 12 इंटू 2, ये कितना होता है, 24। तो ये आपका आंसर आ गया, यही जो पूछा जा रहा था, ठीक है। तो अब इसी सवाल को अगर वो कहे कि आप अगर ट्रिक से बनाना चाहते हैं तो ट्रिक थोड़ा सा लंबा है, लेकिन आपको ये थोड़ा आसान था इसीलिए आपको लगा कि आसान है। वैसे ट्रिक थोड़ा लंबा है, बट आप करते रहिएगा तो आपको वो भी आसान लगेगा, ठीक है। ट्रिक से करके देख लेते हैं। ट्रिक से जब हम करेंगे तो देखिए, ट्रिक में हम क्या बता रहे हैं आपको कि इसका कुछ एक फॉर्मूला है, वो याद रखिएगा कि जब मल्टीप्लिकेशन पूछा जाए दोनों नंबर्स, मल्टीप्लिकेशन ऑफ बोथ नंबर, ठीक है, इसका जो फॉर्मूला है वो ये है, यहाँ लिख देते हैं। तो ये है, यानी दोनों संख्याओं का जो गुणनफल है उसका फॉर्मूला है योगफल प्लस अंतर, ठीक है, इनटू योगफल माइनस अंतर, ठीक है, डिवाइडेड बाय 4। देखिए ये फॉर्मूला आ गया आपका। तो अब इसके हिसाब से देखिए योगफल कितना है, 14, अंतर कितने हैं, 10, दोनों को ऐसे किया ब्रैकेट में, फिर योगफल कितने हैं, 14, अंतर कितने हैं, 10, ठीक है। नीचे आगे कितना, 4, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, 14 और 10 कितना होता है, 24, इंटू 14 में से 10 जाएगा कितना बचेगा, 4, डिवाइडेड बाय 4, 4 से ये 4 कैंसिल, बच गया कितना आपके पास, 24। तो ये आंसर हो गया सीधे गुणनफल का,
ठीक है। इसी में सवाल पूछेगा आपसे कि सिर्फ नंबर बताना है, ठीक है। नंबर बताना है तो क्या कीजिएगा, देखिए ये फॉर्मूला था, यहाँ पे 4 था। अगर इस फॉर्मूले को ध्यान से देखिए तो इस 4 को हम कैसे कर सकते हैं, 2 इंटू 2, ठीक है। अब हम यहाँ से ऐसे पार्टीशन कर देते हैं, ठीक है। इसी फॉर्मूले को पार्ट में भाग दिया तो देखिए योगफल प्लस अंतर डिवाइडेड बाई 2 ऐसे कर दिया, इंटू योगफल माइनस अंतर डिवाइडेड बाई 2। तो ये जो हो गया, ये हो गया दूसरी संख्या, ये हो गई एक संख्या। तो एक संख्या निकालना हो ना, पहली संख्या के लिए ये हो गया, दूसरी संख्या के लिए ये हो गया। तो अब अगर आप फॉर्मूले से निकालेंगे तो देखिए कितना आसानी से आप निकाल सकते हैं। योगफल देखिए 14 और 10 कितना हुआ, 24 बटे 2 कितना हो गया, 12। एक संख्या निकल गई 12। योगफल माइनस अंतर कितना हो गया, 14 माइनस 10 डिवाइडेड बाई 2, यानी कि अगर इसको आप देखेंगे 14 में से 10 गया तो 4 बटे 2 बराबर 2। 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा दोबारा में, ये आंसर हो गया। यानी एक संख्या आपकी 12 निकली और दूसरी निकल गई 2। तो आप इस फॉर्मूले से पहले संख्या भी, सब संख्या पूछी जाता है तो डायरेक्ट ऐसे फॉर्मूले से संख्या निकाल लीजिए, चाहे यहाँ पे कोई सा भी नंबर हो सकता है ये योगफल 140 हो, कुछ और कर दें, वो अंतर बता दें 20 है, तो आप निकाल लीजिए, ठीक है। ओके, थैंक यू सो मच।